एंड डिफरेंट हैंड्स नहीं है, इट्स जस्ट टू हैंड, किसान का हाथ और इनका हाथ, और फिर वो कस्टमर के पास पहुंचता है. Important to hustle. Of course, it's important to get up and give your 100%, but it is also important to move in the right direction. आपको burnout भी नहीं होना, क्योंकि ये भी बहुत important चीज आपको याद रखनी है. हर customer को जो product जाता है वो वही के किसान, वही के workshop में बन के directly जाता है. Your introduction, everything about yourself and your startup, how you started it. Sure. Yeah. So I'll give you a quick introduction. I started Natureship long time back, but officially formalized it I quit my job last year and then started working on the Natureship full time. So the story goes back that I was working in corporate for six and a half years. And then I realized that, you know, took some time and I was in food sector only. I was working with a lot of food brands, started my journey in retail and then moved to online retail, from brick and mortar moved to online retail, and then kind of understood how food is procured and brought to shelves from where customers buy, the entire process and all of that. Also, slowly and steadily, I also got an understanding of how consumers are changing in their behavior in terms of wanting more healthy and natural food products. That is where I think Natureship was born. Then this thing, I really wanted to kind of go back and do something for the community and also something in the space, something, and especially with women. I wanted to be a part of this women empowerment thing. So what I did was I went back to my village in Jharkhand, spoke to a lot of ladies there, made a community of ladies, and that is how, and started sourcing real natural healthy food products from them, started processing them in the traditional style, and then, you know, combined my knowledge of what I had understood in retail, brought it together. Let's say the traditional wisdom of these ladies and my learning of the retail corporate how, and, you know, brought it together, and that's how Natureship was born. Okay. Yeah. And before that, I had also done MBA, so a little bit here and there kind of keeps helping, you know, your thought process is a little more, let's say, vivid. Okay. So was entrepreneurship or the startup your end goal from the start? Means you did an MBA. Was an end goal, not necessarily entrepreneurship, but as I grew up, then I realized that what I wanted to do, the kind of impact I wanted to make, would happen via entrepreneurship only. And that's why I chose to start my own company. Yeah. And you're right now empowering many women as well. So do let us know any story that you means that guided you towards this particular means startup. Means, was there something behind it, or was it entirely just because of empowering women? I think you are right. There is always a story, you know, something that propels you to do something. So during COVID, I was at my village. If you remember, there was a lockdown and, you know, all of us were locked inside and we weren't allowed to kind of move out. That is the time when I actually saw a lot of migrant laborers coming back to Bihar and Jharkhand, and especially in the villages, you know, people traveling for hours and days and coming back. And at that point of time, I got to see very closely the lives of these women, especially when they had no money and their husbands also, the only source of income was coming back. At that point of time, I think what I started feeling was that is not what they deserve. They know a lot of things. They have knowledge, old, 100-year-old wisdom with them. Yeah. But just because some things went wrong, and at that point of time, I closely observed them, the kind of difficulties that they were going through. That is when I started taking it up. And now I think I will have a lot of stories to tell you that how these ladies have made an impact in the society. Like, you know, individual stories of how
they have become an inspiration in the village that, you know, there's one lady who goes and walks and that's spreading out like a wildfire. Yeah, you might be having many stories to tell Of us. course, of course. We obviously we will be like to hear we will be hearing those as well. But means in the start, I want to ask means जब आप start कर रहे थे specifically your जी entrepreneurship journey in the field of food and service जब होता है तो जी बहुत सारे ऐसा होता है कि starting phases बहुत challenges होते हैं when it comes to food security and all because at the end government services मतलब agencies वगैरह भी होती हैं बहुत सारे licensing भी होती है तो what were the challenges that you faced in the start. टर्म्स ऑफ सर्टिफिकेशन उसमें पूछ रहे हैं आप जी. देखिए, एक्चुअली कोई भी फूड रिलेटेड प्रोडक्ट आप बिना FSSAI के स्टार्ट नहीं कर सकते. तो बिना लाइसेंसेस के हम एक्सपेरिमेंट भी नहीं कर पा रहे थे. तो एक चैलेंज हमारे लिए ये हुआ कि हमें शुरुआत डॉक्यूमेंटेशन की प्रोसेस काफी पहले शुरू करवानी पड़ गई. इसलिए मैं आपको बोल रही थी कि फॉर्मली हम वी आर वेरी फ्रेश, लेकिन क्योंकि हमने डॉक्यूमेंटेशन FSSAI GST इन सब का हमें बहुत शुरू से करना पड़ा. क्योंकि मान लीजिए अगर मैं आपको भी सेंड कर रही हूँ वो प्रोडक्ट एज एन एक्सपेरिमेंट, या फिर फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स को भी भेज रही हूँ, तो आई थिंक एथिकली एंड लीगली यू आर सपोज टू हैव डॉक्यूमेंटेशन इन प्लेस. तो इसीलिए हमने 2020 में सारा डॉक्यूमेंटेशन कराया, GST कराया, और ये सब प्रोसेस में आपको थोड़ा समय हाथ में लेके चलना पड़ेगा, क्योंकि ये मतलब बहुत फास्ट प्रोसेस नहीं है. आपको बहुत से डॉक्यूमेंट्स अरेंज करने पड़ेंगे और आप एक पूरे लीगल प्रोसेस से गुजरते हैं, तो इसमें थोड़ा समय लग जाएगा. तो मैं बस यही बोलूंगी कि आपको एक मेंटल मैप बनाना पड़ेगा कि आप कितना समय इन सबको देंगे, और जो चीजें आपके हाथ में नहीं है, जहां पे अप्रूवल आना है, जो किसी और के हाथ में, वैसी चीजों पे आप थोड़ा एक्स्ट्रा 20% 30% समय लेके चलो. जी नाइस. ठीक है तो मतलब एट द एंड आपको ऑब्वियसली सारे डॉक्यूमेंटेशंस तो नेसेसरी होते ही हैं तो जी जी स्टार्टिंग में इट इज बेटर कि यू प्रोसीड विद ऑल द डॉक्यूमेंटेशन और तभी ये सारा स्टार्ट करें. हाँ जी हाँ जी. देखिए, आप अपने घर पे एक्सपेरिमेंट करेंगे छोटे स्केल पे, वो एक अलग बात है. लेकिन जैसे ही आप छोटे कोई एक मार्केट प्लेस में लिस्ट करने जाएंगे, अमेजन में या कोई भी मार्केट प्लेस में, वो आपसे डॉक्यूमेंट्स मांगेंगे, और वो टेस्टिंग के बिना कि मेरा ये प्रोडक्ट मार्केट में कैसा रिस्पॉन्स कर रहा है, वो टेस्टिंग के बिना आपको आगे जाने में दिक्कत होगी. तो इसीलिए बेहतर यही होगा कि आप डॉक्यूमेंटेशन ले, टेस्ट करें, और फिर धीरे धीरे करके आगे बढ़ो. सो डू टेल अस अबाउट द प्रोडक्ट्स जो नेचर शिप फूड जो है जो डील जिसमें डील करते हैं. देखिए, हमने नेचरशिप जब स्टार्ट किया तो आइडिया था कि हम ट्रेडिशनल, क्योंकि और मैं बार बार आपसे वुमेन एम्पावरमेंट, बिहार, झारखंड, ये वर्ड्स मैं बार बार इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि हमारा आइडिया था कि हम जो हमारे ट्रेडिशनल प्रोसेसिंग टेक्निक्स है, हमारे जो ट्रेडिशनल ग्रेन्स है, ट्रेडिशनल फूड है, वो हम इस मॉडर्न एरा में वी शुड नॉट लूज इट. इट्स ओके टू बी मॉडर्न, बट इट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट टू हैव सम टच ऑफ यू नो वेर वी केम फ्रॉम. एंड तो इसीलिए हमने, और हम आगे जाके भी जो हम प्रोडक्ट्स लॉन्च कर रहे हैं, हमारा आइडिया यही है कि वी हैव टू हैव दैट ट्रेडिशनल टच, पर हम उसके साथ प्ले अराउंड करेंगे. वी वांट टू बी मोर मॉडर्न सो दैट यू नो पीपल लाइक यू चालू यू कम एंड ट्राई. क्योंकि अब हम यंगर जनरेशन को भी अपील करना चाहते हैं, हम मिलेनियल्स को, जेनजी सबसे बातें करना चाहते हैं. तो वी हैव टू हैव द काइंड ऑफ कम्युनिकेशन दैट टेक्स बोथ टुगेदर, ट्रेडिशनल एंड मॉडर्न. तो जी, मैं आपको प्रोडक्ट्स के बारे में बता रही हूँ. तो हमारे प्रोडक्ट्स ट्रेडिशनल, अगर आप सत्तू के बारे में जानते होंगे, काफी पुरानी हिस्ट्री है इसकी. और सत्तू, तो पहले सत्तू का कंजम्पशन ऐसा माना जाता था कि फार्मर्स या लोअर इनकम स्ट्राटा के लोग करते थे, जो मीट या हायर प्रोटीन प्रोडक्ट्स, पहले का थॉट प्रोसेस ये था कि जैसे मान लीजिए जो प्रोटीन नहीं कंज्यूम कर पा रहे थ्रू मीट और मिल्क, वो सत्तू के द्वारा प्रोटीन कंज्यूम करते थे. बट आज के जमाने में जैसे ही पीपल आर बिकमिंग मोर वीगन, दिस प्रोडक्ट्स इट बिकम्स वेरी अट्रैक्टिव फॉर देम, क्योंकि ये नेचुरल सोर्स ऑफ प्रोटीन है. और अगर आज आप देखेंगी तो इट इज सो डिफिकल्ट टू फाइंड वीगन नेचुरल सोर्स ऑफ प्रोटीन. आप मार्केट में प्रोटीन पाउडर खरीदेंगी तो यू यू विल नॉट नो एग्जैक्टली कि क्या इंग्रेडिएंट्स है, पर यहाँ पे हम आपको प्रॉमिस करते हैं कि इट इज 100% नेचुरल प्रोटीन. तो सत्तू हमारा फ्लैगशिप प्रोडक्ट है.
नॉट जस्ट की प्रोटीन पाउडर की तरह, बट हम जो प्रोसेस भी फॉलो करते हैं वो स्टोन ग्राइंडिंग का टेक्निक है, जिसके ओके वजह से टेम्परेचर बहुत गर्म नहीं होता है एंड सारे न्यूट्रिएंट्स विटामिन्स उसमें इंटैक्ट रहते हैं. हाई टेम्परेचर जनरली किल्स दोज माइक्रो यू नो न्यूट्रिएंट्स व्हिच इज नॉट किल्ड इन दिस केस. तो ये हमारा फ्लैगशिप प्रोडक्ट है. इसके अलावा हमने कतरनी राइस और कतरनी चूड़ा लॉन्च किया है. ये एक बिहार के बस एक ही डिस्ट्रिक्ट जो कि जगदीशपुर है वहीं पे होता है. तो जो समझ लीजिए जो बहुत ही कनौजियर मार्केट है, जो समझते हैं ये वो कस्टमर्स हैं जो कभी इस जगह रह चुके हैं या टेस्ट कर चुके हैं और आज शायद बड़े बड़े शहरों में रहते हैं. ये वो कस्टमर है. सत्तू के कस्टमर अब थोड़े विविड हैं, हर जगह से लोग अब ऑर्डर करते हैं क्योंकि हर इंसान किसी ना किसी फॉर्म में अब कंज्यूम कर रहा है. इसके अलावा हमने कुछ रोस्टेड दाल ट्राई किया है, एक्सपेरिमेंट किया है जो जो ठीक ठाक कर रहा है हमारा. मैं ये नहीं बोलूंगी कि बहुत अच्छा कर रहा है, बट ठीक ठाक कर रहा है. ये हमारा अभी एक एक्सपेरिमेंट है. अब हम नया जो लॉन्च कर रहे हैं जिसके बारे में मैं आपको बता रही थी कि थोड़ा कंटेम्प्ररी, थोड़ा हम भी मॉडर्न हो रहे हैं न्यू एज लोगों को रीच आउट करने के लिए, वो ये है कि हम सैशे लॉन्च कर रहे हैं. प्री प्री मिक्स सैशेज ऑफ मसाला सत्तू ड्रिंक, जिसको आप पानी में मिलाएं एंड यू आर गुड टू गो. फॉर एग्जांपल अभी आपका लेट्स से ये शो बहुत लंबा चल रहा है, आपको भूख लगी है यू नो कुछ खाना है पर आप अनहेल्दी समोसा ये सब नहीं खाना चाहते हैं, तो क्विक ड्रिंक फॉर यू फुल एनर्जी आ जाएगी एंड यू आर सेट फॉर 3-4 आवर्स. एंड तो इस स्पेसिफिकली विद द वेदर लाइक इन आगरा, जैसे अभी इस टाइम पे बहुत गर्मी रहती है, आई गेस सत्तू ड्रिंक जी होती है वो बहुत ही ज्यादा न्यूट्रिशियस हाँ रहेगी. हाँ समर में तो काफी सही रहता है ये ड्रिंक. और नॉट जस्ट मसाला फ्लेवर, हम और भी फ्लेवर्स के साथ एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, जैसे चॉकलेट हो गया, स्पेशली बच्चों को टारगेट कर रहे हैं चॉकलेट हो गया. हमें और भी लोगों ने सजेशन दिया है कि सिर्फ मीठी सत्तू किसी को पसंद है, तो यू नो वी आर एक्सपेरिमेंटिंग, वी आर कमिंग अप विद दैट. With generations, our taste buds as well changes, no? So यस यस that is very good. You're experimenting with everything. With your testing यस methods हैं that you're using, that is really good to know. And what about how does the means the empowering happens? Means you are providing the rural tribal women the jobs, and how does this जी go? देखिए, देर आर टू स्टेप्स इन दिस एम्पावरमेंट प्रोसेस. पहला स्टेप है जब हम फार्मर से प्रोक्योर करते हैं, वुमेन फार्मर से प्रोक्योर करें, हमारा फर्स्ट प्रेफरेंस यही रहता है कि हम वुमेन फार्मर से प्रोक्योर करें. मान लीजिए नहीं कर पाए तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, हम वहाँ के बाकी फार्मर्स जो हमारे कम्युनिटी है उनसे हम प्रोक्योर करते हैं. और ये भी हमारे कम्युनिटी के ही फार्मर्स हैं, हम इनको जानते हैं. हमारा हमारा नेटवर्क है, हम मतलब हम एक नेटवर्क ऑफ फार्मर्स है, उनसे ही प्रोक्योर करते हैं क्योंकि वो हमारे से हमने वेरीफाई किया है उनको, हमें पता है कि वो देसी क्रॉप यूज करते हैं, वो फर्टिलाइजर नहीं यूज करते. तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप है कि डायरेक्टली फार्मर से हम प्रोक्योर करते हैं. और वही उधर ही जहाँ पे हम प्रोक्योर करते हैं विद इन दैट रेडियस ओनली हमारा वर्कशॉप, उस वर्कशॉप में जो भी प्रोसेसिंग का पूरा जो प्रोसेसिंग होता है वो हमारी लेडीज पे है. सो एवरीथिंग स्टार्टिंग फ्रॉम प्रोक्योरिंग टू क्लीनिंग टू लेट्स से बॉइलिंग, हैंड रोस्टिंग, स्टोन ग्राइंडिंग, चेकिंग द ऑर्डर ऑनलाइन, पैकेजिंग एंड देन हैंडिंग इट टू द डिलीवरी बॉय, द एंटायर प्रोसेस इज डन बाय आर रूरल लेडीज. और आप इमेजिन करिए कि ये कोई एमबीए स्कूल से पढ़ी या कोई इंजीनियरिंग कॉलेज की लड़कियां नहीं है, ये सब गांव की महिलाएं हैं जिनको काफी लंबी ट्रेनिंग देने के बाद और उनके अंदर जो उत्साह है कि खुद से कुछ करना है, कुछ सक्षम बनना है, दिस इज द रिजल्ट ऑफ दिस. मतलब कि वो खुद से पूरा ये प्रोसेस करती हैं. और सबसे ज्यादा हमें हम लोगों को एम्पावर कर पाते हैं स्टोन ग्राइंडिंग, क्योंकि स्टोन ग्राइंडिंग काफी एक डिफिकल्ट प्रोसेस है. उसमें एक चक्की में दो लेडीज आमने सामने बैठती है और हैंडफुल मात्रा में ग्रेन्स डाल के उसको ग्राइंड करती है चक्की को, और इसमें लगभग 1.5 से 2 घंटे लग जाते हैं कुछ 1 किलो प्रोड्यूस करने में. तो हम शिफ्ट्स में काम करते हैं और काफी लेडीज काम करती हैं. नाइस. सो मतलब बिकॉज जो ग्राइंडिंग वाले प्रोसेस में आई गेस मैन पावर का और मतलब बहुत टेनिशियस काम रहता है, वो बहुत जी लेबर जी रहता है. जी जी उसमें जी आपको स्पेसिफिकली जब आप ग्राइंडिंग पे आते हैं तो एक्यूरेसी भी रहनी चाहिए व्हेन इट कम्स टू वो पूरा सारा वो करने में, वरना वो आपका जरा एग्जैक्टली जो निकले जो हाँ निकलेगा वो पूरा खराब होने के भी चांसेस रहते हैं.
एग्जैक्टली, आपको फिर से डाल के उसको स्टोन ग्राइंड करना पड़ेगा, फिर जब तक वो टेक्सचर सेम ना हो आप उसको आप उसको आगे नहीं ले जा सकते। फिर हमारे क्वालिटी चेक्स भी है कि टेक्सचर सेम है कि नहीं। अब क्योंकि ये मैनुअल प्रोसेस है तो मल्टीपल राउंड्स ऑफ क्वालिटी चेक करते हैं, हर स्टेप के बाद हम क्वालिटी चेक करते हैं कि रोस्टिंग ठीक हो रही है कि नहीं। एंड क्योंकि डिफिकल्ट भी है, मैनुअल है इसलिए डिफिकल्ट भी है, और मैनुअल है इसीलिए बहुत एरोमेटिक, टेस्टी और न्यूट्रिशियस भी है। नाइस नाइस या अगर पूरा स्टेप्स यू आर टेकिंग एवरी स्टेप, जो स्टेप सारे हो रहे हैं दैट इज फॉलोड विद अ ट्रू एंड राइट पोटेंशियल, तो ऑब्वियसली जो एंड प्रोडक्ट निकलेगा वो टेस्टी एंड हेल्दी निकलेगा, ऑफ राइट? कोर्स, सो या सो आई वांटेड टू आस्क मींस व्हाट अबाउट द मार्केटिंग, मींस आफ्टर दिस यू हैव मेड द प्रोडक्ट, दिस इज देयर विद यू नाउ, उसकी मार्केटिंग वगैरह कैसे होती है? बिकॉज इट मीन्स इज देयर मीन्स वहां पर भी रूरल वुमेन का कुछ रोल है, आर दे ऑल्सो इन्वॉल्व इन दैट एज वेल? देखिए अभी तो हम मोस्टली ऑनलाइन प्रेजेंट हैं, ओके मोस्टली हमारा जो सेल आ रहा है वो ऑनलाइन है मोस्टली। ऐसा नहीं है कि ऑफलाइन प्रेजेंस नहीं है, ऑफलाइन प्रेजेंस है बट ऑनलाइन इज डोमिनेटिंग फैक्टर। ओके अब हम ऑनलाइन कोशिश करते हैं कि हमारी जो स्टोरी है वो हम अपने कस्टमर्स तक पहुंचाएं। तो ऑफ कोर्स हम अपनी स्टोरी में वी टॉक अबाउट वुमेन एम्पावरमेंट, कम्युनिटी डेवलपमेंट और द काइंड ऑफ ओके प्रोडक्ट्स दैट वी यूज, जो ग्रेन्स हम यूज करते हैं, ट्रेडिशनल फूड प्रोसेसिंग, उन सब के बारे में हम जरूर बात करते हैं। लेकिन हमने एड्स या एसईओ में, हमने ऑन डिजिटल मार्केटिंग में अभी तक हमने बहुत स्पेंड नहीं किया है, क्योंकि ओके हम अभी जो भी हमारा ग्रोथ है, जो आप जहां तक भी अभी हम पहुंचे हैं, इट्स मोस्टली ऑर्गेनिक अभी तक। ओके हम अब हमारा वो आई थिंक फेज स्टार्ट होगा जब हम और ज्यादा लोगों को रीच आउट करने के लिए डिजिटल मार्केटिंग यूज करेंगे। बट सबसे पहले इट इज इम्पोर्टेंट कि आपकी प्रोडक्ट अवेलेबिलिटी हो, आप अपना एक अच्छा प्रेजेंस बनाए, और उसके बाद ही जब आप पूरा रेडी है, आपके पास नेटवर्क है, आप कस्टमर को इमिडिएटली सप्लाई कर सकते हैं, उसके बाद ही मुझे लगता है। और एक बार आपको प्रोडक्ट का फीडबैक भी मिल जाए, है ना, एक पूरी साइकिल हाँ आप बिल्कुल गुजरे, उसके बाद ही लार्जर कस्टमर को रीच आउट करने का, मतलब मुझे लगता है कि दैट्स द प्रोसेस यस वी चोज। या यू आर टोटली करेक्ट, क्योंकि बिकॉज व्हेन इट कम्स टू फूड वहाँ उसका शेल्फ लाइफ भी होता है, तो जी एक टाइम पे एक मिनिमम अमाउंट ही जो है जो प्रोड्यूस हो सकता है, ऐसा तो है नहीं कि यहाँ पर बल्क में कुछ हो सकता है प्रोड्यूस, जी दैट इज टोटली इनफैक्ट इनफैक्ट हम अपने कस्टमर्स का जब ऑर्डर आते हैं उसके बाद हम प्रोड्यूस करते हैं, आपके ऑर्डर आने के बाद हम प्रोसेस करते हैं, उसको प्रोड्यूस करते हैं पूरा प्रोसेस, और फिर हम आपको भेजते हैं। तो जो आपको क्वालिटी मिलती है वो 100% फ्रेश होती है। ओके नाइस। सो व्हाट अबाउट द मार्केट प्लेसेस, जो ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस कहाँ कहाँ अवेलेबल हैं? अमेज़न में हम अवेलेबल हैं, फ्लिपकार्ट में ऑल्सो वी आर लिस्टेड, अमाला अर्थ में हमारा प्रेजेंस है, ओके, अमाला अर्थ, या जी नो जी डाउट। स्विगी इंस्टामार्ट में हम बॉम्बे में लिस्टेड हैं, वी आर ऑल्सो ट्राइंग टू ऑन बोर्ड आर सेल्स ऑन ब्लिंकिट एंड बिग ओके बास्केट, बट वी आर ओके ओके ट्राइंग। नाइस नाइस। सो व्हाट अबाउट द फीडबैक फ्रॉम योर कस्टमर्स, हाउ इज इट? कस्टमर्स आस्क मी वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस। वो मुझे एक कस्टमर ने कुछ महीने पहले बताया कि मैं समझ गई कि आपका प्रोडक्ट हैंडमेड है। तो मैंने उनको पूछा कि आपको कैसे पता चला, तो उन्होंने बोला कि हम जो पुराना ब्रांड यूज करते थे, एक ग्लास में उसका सत्तू डाला और एक ग्लास में आपका डाला, आपका अच्छा सत्तू थिक होने की वजह से जो जो पार्टिकल्स हैं, और क्योंकि चने का भी जो छिलका होता है वो भी हम पूरा रिमूव नहीं करते बिकॉज इट हैज फाइबर, हाँ या तो उन्होंने मुझे बताया कि वो नीचे आ गया, कुछ चने का छिलका तो नहीं, जो पार्टिकल्स है क्योंकि वो स्टोन ग्राइंड में है, वो थिक होने की वजह से वो नीचे सेटल हो गया, पर मार्केट वाला जो सत्तू है उन्होंने जब उसको मिलाया तो कहती वो पूरा घुल घुल गया, मिल गया। तो मैं समझ गई कि इतना फाइन जो है, इतना फाइन अगर है तो काफी इंटरेस्टिंग, मतलब कस्टमर्स काफी ऑब्जर्व कर रहे हैं, एंड आई एम सो यस हैप्पी टू सी कि कस्टमर्स इतने अवेयर है, इतना ऑब्जर्व कर रहे हैं। फीडबैक अरोमा को लेके बहुत अच्छा रहा है, टेस्ट को लेके अच्छा रहा है, और हमारा मोस्टली जैसे मैं आपको बता रही थी कि अभी हमने स्पेंड नहीं किया है मार्केटिंग में, इसका मतलब हम जो अभी सरवाइव कर रहे हैं वो हम वर्ड ऑफ अपने, माउथ। हाँ, प्रोडक्ट से, अपने रिपीटेटिव कस्टमर से, उनके वर्ड ऑफ माउथ से ही हम ग्रो कर रहे हैं। नाइस एंड प्रोबेबली दिस इज द रीजन व्हाई वी आर नॉट, वी हैवंट स्पेंड मच ऑन मार्केटिंग। या दिस इज नाइस एज वेल, विदाउट स्पेंडिंग सो मच इन मार्केटिंग यू आर हैविंग सो मच ऑफ वर्ड ऑफ माउथ। टोटली, एंड दिस एग्जाम्पल इज वेरी मच इंटरेस्टिंग एज वेल, क्योंकि
दिस इज बेसिकली एग्जाम्पल जो एक कंपनी ओनर्स आगे देते हैं कि दीज आर द टू प्रोडक्ट्स, द कस्टमर इज ओनली Yes, कंपेयरिंग बिटवीन yes, द टू yes. प्रोडक्ट्स. दैट इज वेरी नाइस. That's very interesting. My food actually, हाँ I think this is what motivates all of us when customer only comes and tells you कि मुझे समझ आ गया तो you know I don't have to do that you know when the customer is doing that for me. Yeah, that's nice. So let's come to the stories of the super women that are creating Nature Shift food brand. Some Of stories, course, of course. yeah. Should I share story of some of the ladies that work with us? Yeah, totally. I am very much intrigued about them. Of course. So I will tell you about my favorite story. As I told you, मेरे पास कभी काफी stories होंगी बताने के लिए, but बिल्कुल. I'll tell you my favorite story. तो अभी जो हमारा workshop है village में, जहाँ पे around 80 ladies they work, तो उसमें हमने एक workshop, हमारी जो workshop manager है, जिनका नाम अंबिका उपाध्याय है, उनकी स्टोरी सबसे फैसिनेटिंग लगती है मुझे. बिकॉज व्हेन आई स्टार्टेड आई वाज लुकिंग आउट फॉर लेडी हु कुड हैंडल द मैनेजेरियल पोजीशन. जैसे चक्की चलाना तो उतना डिफिकल्ट नहीं है वहां की लेडीज के लिए क्योंकि उनको आता है ये, लेकिन लैपटॉप चलाना या डिलीवरी एजेंट से कांटेक्ट करना, अमेजन खोल के चेक करना, ये थोड़ा ज्यादा डिफिकल्ट क्योंकि उन्होंने ये कभी किया नहीं है वहां की लेडीज. तो जब मैं ये ढूंढ रही थी तब मैं अंबिका जी से मिली, उनको मैं अंबिका दीदी बोलती हूँ, तब मैं उनसे मिली और धीरे धीरे करके शी इज जस्ट क्लास 10th पास, बट टुडे शी मैनेजेस एवरीथिंग. ऑनलाइन लैपटॉप पे चेक करना, फोन सब कुछ कोऑर्डिनेट करना, व्हाट्सएप पे लोगों से कोऑर्डिनेट करना, ऑर्डर कहाँ है, पूरे सारे मल्टीपल स्ट्रीम से ऑर्डर आते हैं सबको कलेक्ट करके टाइमली डिस्पैच कराना, एंड शी हैंडल्स इट अलोन. मतलब वो काफी and her story is very inspiring. She was divorced, और गांव में divorce होना is not not a simple thing. It's very difficult. She was facing a lot of difficulties at home, and people used to look. आप समझ ही सकते हैं हाँ that बिल्कुल. that culture setup is not there, that people are very accepting about it. But she has created an impact today. आज उनको देख के लोग आके उनको पूछते हैं कि दीदी मुझे नौकरी दे दीजिए. तो फ्रॉम अ माइंडसेट जहां पे लोग ये सोचते थे कि अरे ये लेट्स से इनका तो डिवोर्स हो गया है, टू दिस माइंडसेट कि अरे दीदी मुझे दीदी नौकरी देंगी क्योंकि वो ही वहां पे हायर करती हैं लोगों को एज पर द ऑर्डर. तो वो जो उनकी जर्नी रही है कि घर से जब वो लैपटॉप लेके अपने ऑफिस जाती हैं और काम करती हैं और महिलाओं को काम देती हैं और बाकी लोगों को का जीवन इम्प्रूव कर रही हैं, वो मुझे लगता है सबसे मतलब मेरे वो पर्सनल फेवरेट स्टोरी है. Yeah, totally. It means this is very much motivational, specifically for those women जो एक पॉइंट ऑफ टाइम पे रुक जाते हैं बिकॉज ऑफ सर्टेन ड्रॉबैक्स दैट आर हैपनिंग. तो एंड बट आई हाँ Yeah, you are right. And I think अभी as women, the kind of journey that we have to do in terms of being progressive, वो बहुत ही लंबा journey अभी भी बचा है. हाँ बिल्कुल. दैट वी एवरीवन हैज अ लॉन्ग वे टू गो, वो तो है ही. सो जी व्हाट इज वन ऑफ द लेसंस दैट यू हैव लर्नड थ्रू मींस टिल नाउ इन योर स्टार्टअप जर्नी? दिस इज अ डिफिकल्ट वन. I think I would like to say that prioritizing the most important things in life, the segmenting and actually deciding doing things that you really love, prioritizing those things is a very difficult lesson to learn. देखिए हम सब एक दूसरे को कहते हैं कि यू शुड डू व्हाट यू वांट टू डू एंड यू नो फॉलो योर पैशन, वो कहना काफी आसान है बट इट कम्स विद अ लॉट ऑफ डिफिकल्टी. जैसे कोई अगर बंदा नौकरी कर रहा है, उसको अगर स्टार्टअप में आना है, तो सबसे पहले तो जो सैलरी की एडिक्शन है वो छोड़नी होती है, फिर एक बिल्कुल. स्क्रैच से कुछ शुरू करना होता है. भले ही टुडे आई एम टेलिंग यू दैट आई एम डूइंग व्हाट आई लव, बट इट इज नॉट इजी. एवरी डे इज डिफिकल्ट, इट इज वेरी चैलेंजिंग इन सम वे. सम डेज इट्स ब्यूटिफुल, सम डेज इट्स वेरी फुलफिलिंग, बट एट द एंड ऑफ द डे अगर मैं बोलूंगी कि मैंने क्या सीखा, तो शायद मैंने यही सीखा कि प्रायोरिटाइजिंग जस्ट इन टर्म्स ऑफ वर्क बट थिंग्स दैट रियली मैटर इन लाइफ, चाहे वो अपना पर्पस हो या कुछ और चीजें हो, इट इज
हम भूल जाते हैं भाग दौड़ भरी जिंदगी में, बट एक बार पॉज लेके वो याद करना, रिमेम्बर करना और फिर उसको फॉलो करना इज द लेसन दैट आई एम स्टिल लर्निंग. शायद मैं अभी चैप्टर 2-3 में हूँ, बट यस आई हैव स्टार्टेड दैट लेसन. एट एवरी स्टेप ऑफ अ लाइफ देयर इज समथिंग और द अदर जहां पर हमें कुछ ना कुछ प्रायोरिटाइज करना ही पड़ेगा, वेदर इट इज आर करियर, वेदर इट इज आर फैमिली, या कैसे भी करके, तो वी नीड टू गिव समथिंग द प्रायोरिटी एंड देन गो विद द फ्लो. एक पॉइंट पे रहता ही है. दैट्स नाइस लेसन दैट यू हैव लर्न. सो या सो डू लेट मी नो कोई ऐसी एडवाइस दैट यू माइट गिव टू अ यंग एंटरप्रेन्योर लाइक योरसेल्फ, जो अभी नॉट ओनली इन दिस पर्टिकुलर फील्ड, ऐसा नहीं है कि वो स्टार फूड स्टार्टअप में ही जाना चाहते हैं, किसी भी स्टार्टअप में जाना चाहते हैं, व्हाट इज दैट एडवाइस दैट यू वुड लाइक टू शेयर विद देम? आई थिंक मैं थोड़ा अनकन्वेंशनल एडवाइस शेयर करना चाहूंगी, क्योंकि ऐसे तो स्टार्टअप्स वर्ल्ड में बहुत सारे मोटिवेशनल कोट्स भरे पड़े हैं, बट एक अनकन्वेंशनल एडवाइस मैं ये शेयर करना चाहूंगी कि हम हमेशा ऐसे बोलते हैं दूसरे को, यू नो, यू हैव टू हसल एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू हसल. ऑफ कोर्स इट्स इंपॉर्टेंट टू गेट अप एंड गिव योर 100%, बट इट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट टू मूव इन द राइट डायरेक्शन. ओके तो आपके लिए ऐसा आपको बर्नआउट भी नहीं होगा, क्योंकि ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी है कि आप सिर्फ आपको भी मेंटल मैप बनाना है, 10 साल 20 साल आप कितने सालों के लिए काम करना चाहते हैं, और उसी हिसाब से आपको भी अपने लिए एक बैलेंस्ड लाइफ क्रिएट करनी है और काम करना है. क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने पूरी एनर्जी लगा दी और फिर आपको 5 साल बाद लगे कि नहीं, दिस इज नॉट माई कप ऑफ टी. ऐसा नहीं है, क्योंकि आपने अगर कुछ स्टार्ट किया तो आपने कुछ सोच के ही स्टार्ट किया होगा. यू मस्ट हैव थॉट अबाउट इट, सो टेक इट. एंड एवरीबडी हैज देयर ओन पेस, सो इट्स नॉट इम इट्स आपको अपने आप को किसी और से कंपेयर करके भागने वाली रेस है नहीं. ये आपका खुद का डिसीजन है, आपकी रेस है, तो इसका स्पीड भी आप खुद ही डिसाइड करेंगे. बिल्कुल. तो आप ब्लाइंडली मत दौड़िए, सोच समझ के अच्छे से दौड़िए और आप बहुत लंबा दौड़िए. Nice. So, got to know means I was having a means I guess we're conversing from a long time. So I got to know that you have been incubated with IIM Ahmedabad as well. So tell us about Yes. your journey to that as well. I got to know about the incubation program from my college senior. उन्होंने ये प्रोग्राम किया था और मैंने उन और वो भी कुछ सिमिलर कर रही हैं. वो भी अपनी कल्चरल बैकग्राउंड जो उनका है, वहां की लेडीज के हैंड वोवन साड़ीज को कुछ एम्पावर कर रही हैं. काफी इंटरेस्टिंग काम कर रही है वो. एंड दैट्स हाउ आई गॉट टू नो कि यू नो शी हैज बीन अ पार्ट ऑफ आई एम अहमदाबाद कल्चर एंड क्रिएटिव एंड कल्चर बिजनेस प्रोग्राम. तो आई ऑल्सो अप्लाइड एंड आई जस्ट केम बैक फ्रॉम द प्रोग्राम. दिस हैज बीन वन ऑफ द मोस्ट फुलफिलिंग एक्सपीरियंस ऑफ माई लाइफ, क्योंकि मेरे साथ 30 फाउंडर्स और बैठे थे और सब अपने ही फील्ड के, अपने क्रिएटिव, अपने कल्चरल एस्पिरेशन को चेस करते हुए. बहुत ही एनर्जेटिक माहौल था, और जो प्रोफेसर्स मिले हमें, उन्होंने हमें स्टार्टअप लेसन्स, लाइफ लेसन्स, सारे लेसन्स देना शुरू किया, और उन्होंने हमें बहुत सारा होमवर्क भी दिया है. लॉट ऑफ थिंग्स हैव आस्क्ड अस टू गो बैक, रिवाइज, पुट इट टुगेदर. सो यस, आई थिंक दिस प्रोग्राम विल बी बेनिफिशियल टू नेचरशिप इन मल्टीपल वेज. और एक मेंटर का होना और एक गाइडिंग, यू नो, एक गाइडिंग फोर्स अगर है आपके साथ, तो वो ऑब्वियसली आपको बहुत हेल्प करती है, क्योंकि आपके दिमाग में 1,000 चीजें चल रही होती है एंड यू हैव समबडी टू, यू नो, बाउंस ऑफ द आइडिया, डिस्कस. सो ऑफ कोर्स इट्स अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी. नाइस नाइस. सो गिव अस अ टिप बिकॉज यू आर राइट नाउ इनक्यूबेटेड एज वेल, यू आर हैविंग योर ओन स्टार्टअप, यू आर हैविंग योर ओन फैमिली. एक टिप, बैलेंसिंग टिप बताइए, व्हाट हाउ यू बैलेंस योर लाइफ, अ टिप, स्पेसिफिक टिप. वेरी डिफिकल्ट. जैसे मैं आपको बता रही थी कि सुबह मैं ये भी कर रही हूँ और मैं ये भी कर रही हूँ. आई थिंक ट्रिक तो यही होगा कि यू हैव टू रिमेम्बर कि एक भी बॉल ड्रॉप नहीं हो सकता. यू हैव टू रिमेम्बर दैट. एंड ऑफ कोर्स यू हैव टू, यू नो, टेक केयर ऑफ योर सेल्फ ऑल्सो, टेक केयर ऑफ योर ओन हेल्थ. आई थिंक मैं क्या कोशिश करती हूँ कि मैं अपने दिन को 2 पार्ट में डिवाइड करती हूँ. पहला जो मेरा फर्स्ट पार्ट रहता है, उसमें मैं
जहां मुझे काम करना है, जो भी मैं आउटपुट देना चाहती हूँ, मैं मोस्टली वो आउटपुट देने का ट्राई करती हूँ. जैसे मुझे स्पेशली नेचरशिप का काम हो गया, या कुछ मुझे जो भी नेचरशिप रिलेटेड काम है, वो मैं फर्स्ट हाफ में करने की कोशिश करती हूँ. जो दिन का सेकेंड हाफ है, वहां मैं कोशिश करती हूँ कि मैं कंज्यूम करूँ, नॉलेज कंज्यूम करूँ, फैमिली मेंबर्स से रिकनेक्ट करने की कोशिश करती हूँ, यू नो, एक्सचेंज ऑफ लव, एक्सचेंज ऑफ इन्फॉर्मेशन. तो मैं वो कोशिश करती हूँ, अपने ऊपर टाइम दू, कुछ सीखू, क्योंकि माई ग्रोथ विल यू नो फ्यूल द ग्रोथ ऑफ नेचरशिप ऑल्सो. सो दैट इज वॉट आई ट्राई टू प्रैक्टिस. सम डेज इट वर्क आउट, सम डे इट डजेंट. एंड एनीवेज, आई वॉज टेलिंग यू कि यू नो एवरीबडी हैज देयर ओन पेस, सो यू हैव टू बी ओके. मतलब मुझे लगता है कि एज अ फाउंडर एंड एज समबडी हु इज ट्राइंग टू बैलेंस मल्टीपल थिंग्स, आपको ये अपने आप को थोड़ा लीवे देना पड़ेगा कि ठीक है, मुझसे भी थोड़ी गलतियां हो जाएंगी. यू हैव टू एक्सेप्ट द ब्यूटिफुल पार्ट ऑफ यू एंड द नॉट सो ब्यूटिफुल पार्ट ऑफ यू, बोथ. ओनली देन यू विल बी हैप्पी विद योर सेल्फ. सम एट द एंड आपको एक्सेप्टेंस तो करना ही पड़ेगा. ये नहीं हो सकता कि हर टाइम आप जीतोगे ही. देयर माइट बी डेज जी थोड़े ऐसे भी रहेंगे कि जहां पर लगेगा कि हाँ बस अब छोड़ देते हैं. नाइस. चल, अब ह्यूमन है तो वो तो नेचुरल है. और क्योंकि आप अगर थोड़ा क्रिएटिव काम भी कर, जैसे जहां पे बहुत थिंकिंग की जरूरत हो, तो वो चीज देखिए, एक एक ऑपरेशनल काम होता है. जैसे मान लीजिए आपको 15-20 फोन घुमाने हैं, कुछ टाइप करना है, कुछ कोऑर्डिनेट करना है, वो आप लगातार 8 घंटे 10 घंटे कर लेंगे. लेकिन अगर आपको कुछ क्रिएटिव करना है, यू नो, यू हैव टू थिंक, यू हैव टू इमेजिन, यू हैव टू डू, दैट रिक्वायर्स अ डिफरेंट टाइम. वो आप 8 घंटे नहीं कर सकते, दैट इज डिफरेंट. आई मीन, मे बी आई थिंक पीपल ऑन अ हायर लेवल कैन डू इट, बट आई थिंक नॉर्मल पीपल के लिए थोड़ा मुश्किल होगा टू रीच देयर. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. सो व्हाट अबाउट द फ्यूचर ऑफ नेचर फूड? एनी मींस व्हाट आर यू लुकिंग अहेड? अभी राइट नाउ यू आर बेस्ड इन झारखंड ओनली, मींस कनेक्ट यस, पीपल्स फ्रॉम झारखंड ओनली. तो व्हाट नेक्स्ट फॉर सो नेचर? आइडिया इज, सी आइडिया इज टू मेक अ नेटवर्क ऑफ प्रोडक्ट एंड विलेजेस बोथ, यू नो, मूव इन बोथ द डायरेक्शंस, बैक एंड एंड फ्रंट एंड. फ्रंट एंड में वी वांट टू कम अप विथ मोर प्रोडक्ट्स, रीच मोर कस्टमर्स, सेल मोर प्रोडक्ट्स टू एग्जिस्टिंग कस्टमर्स. और बैक एंड में वी वांट टू डू एवरीथिंग इन द सेम वे वी आर डूइंग. सेम वे कहने का मतलब है, वी स्टिल वांट टू, वी डोंट वांट टू लूज आवर नेटवर्क ऑफ फार्मर्स. हम अभी भी, यू नो, वी वांट टू प्रोक्योर फ्रॉम आवर ओन नेटवर्क, सो वी वुड वांट टू एक्सपैंड दैट नेटवर्क. अगर आज हम 1,000-2,000 फार्मर के साथ काम करते हैं, तो हम आगे जाके 10,000 फार्मर के साथ काम करना चाहेंगे. आज अगर हम 100 लेडीज के साथ काम करते हैं, तो आगे जाके हम, यू नो, 5,000-10,000 लेडीज के साथ काम करना चाहेंगे. एंड टूडे लेट्स से वी आर इन 2-3 विलेजेस, आई वुड वॉन्ट टू टेक दैट नंबर टू हंड्रेड एंड थाउजेंड ऑफ विलेज. टोटली फिर हम टोटली. एक ऐसा, दिस इज अ कम्युनिटी एंड नेटवर्क दैट वी आर मेकिंग. हमारा ऑफिस ऐसा, हम ऐसे काम नहीं करते कि हमारा एक, यू नो, एक हेडक्वार्टर है और हम वहीं से ऑपरेट कर रहे हैं. वैसा वैसा प्रोसेस नहीं है. हमें, वी हैव आवर फीट ऑन द ग्राउंड. हर चीज, हर कस्टमर को जो प्रोडक्ट जाता है, वो वही के किसान, वही के वर्कशॉप में बन के डायरेक्टली जाता है. तो देर इज नो एक्सचेंज ऑफ, यू नो, लाइक 10 डिफरेंट हैंड्स नहीं है. इट्स जस्ट टू हैंड, किसान का हाथ और इनका हाथ, और फिर वो कस्टमर के पास पहुंचता है. नाइस नाइस नाइस. टोटली नाइस. सो आई बिलीव वी वुड बी एंडिंग दिस, एंड आई वुड लाइक टू आस्क द लास्ट क्वेश्चन वुड बी अ सिंगल वर्ड दैट यू रिलेट योर सेल्फ विद. Passionate. पैशनेट. नाइस. ओके देन. सो वी विल बी साइनिंग दिस पॉडकास्ट विद योर वर्ड्स पैशनेट. सो asking everyone to be passionate when it comes to their startups or their vision and goal in life. Thank you Right. so much, Alu. It has been wonderful speaking to you, and very interesting set of questions. Means I have been a lot of curiosity in my mind when it came, means when I was looking through your LinkedIn profile and all, when I was searching everything about you. So the thing means I was very much curious about how you started, how everything went, what is the things you're doing to empower women. So that is very means and the products are very much unique specifically. So this is something that I want to have a talk with you from a long time. That is Thank you the reason. I was so relentless. much for reaching out also. Thanks a lot for coming and having a word Of with course, us. I had a great time speaking to you.
You reminded me again of the good things. That's my privilege. Thanks a lot. Thank you so Okay. much, Ali. Have a Yeah. great day. Thank you. Same to you. Bye Bye-bye. bye.